إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم حاضرین، اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا، زندگی گزارنے کے طریقے بتائے، ایمان کی دولت سے سرفراز کیا، سکون حاصل کرنے کے لیے انسانی جوڑے بنائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بے شمار احسانات میں سے ایک احسان یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے سکون کے لیے اس کا جوڑا بنایا، جس کو ہم میاں بیوی کہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے باعث تسکین قرار دیا۔ لیکن ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ اس پاکیزہ رشتے کو تار تار کیا جا رہا ہے۔ آپس میں اختلاف، انتشار، لڑائی، جھگڑے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر طلاق اور خلا تک کی نوبت آ جاتی ہے۔ آخر یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے اسباب کیا ہیں؟ ہنستا کھیلتا گھر برباد ہو جاتا ہے، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، خاندان بکھر جاتا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ کیوں ہوتا ہے؟ آج کے خطبے میں کچھ اسباب بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ تعالی نے میاں بیوی کے جوڑے کو اپنی ایک خاص نشانی قرار دیا۔ اللہ تعالی نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا۔ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری ہی جنس سے تمہاری بیویوں کو پیدا کیا تاکہ تم سکون حاصل کرو۔ تو ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ عورت مرد ہی کے جنس سے ہے، اس کی کوئی الگ ذات نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ عورتوں کو حقیر سمجھتے ہیں، کمتر سمجھتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے۔ جس طریقے سے ایک انسان آدم کی اولاد ہے، ایک مرد ہے، اسی طریقے سے عورت بھی آدم کی اولاد ہے، ایک ہی جنس کے ہیں، سب انسان ہیں، اس لیے کوئی کسی کو حقیر نہ سمجھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس کی طرف سکون حاصل کرو۔
बीवी ये सुकून का सबब होती है। एक शौहर को हकीकी सुकून उसकी बीवी के पास ही मिलता है और बीवी को भी सुकून उसके शौहर के पास ही मिलता है। इसलिए जब ये रिश्ता बिखर जाता है, एक औरत पूरी दुनिया रंगीन होने के बावजूद भी उसको पूरी दुनिया फीकी दिखाई देती, क्यों? इसलिए उसका शौहर नहीं है। हमारे पास सब कुछ है लेकिन अगर बीवी रूठ जाए, बीवी अलग हो जाए, तो ये दुनिया रंगीन होने के बावजूद भी एकदम फीकी नजर आती है, क्यों? इसलिए कि सुकून नहीं है। हकीकी मानों में सुकून एक बीवी को अपने शौहर से मिलता है, शौहर को अपने बीवी से मिलता है। अल्लाह ताला ने फरमाया लितस्कुनू इलैहा, ताकि तुम अपनी बीवी के पास सुकून हासिल करो। वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा, और तुम्हारे दरमियान हमने एक दूसरे के लिए मोहब्बत और हमदर्दी पैदा कर दी है। अगर आप तर्जुमा देखेंगे तो बहुत सारे लोग मवद्दतन व रहमा का तर्जुमा करते हैं कि मोहब्बत पैदा कर दी है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक ही मकसद के लिए दो अल्फाज का इस्तेमाल किया है, तो इसमें तो कुछ मानवियत होगी। मवद्दतन व रहमा, मोहब्बत पैदा किया और रहमत पैदा किया। इसलिए मुफस्सरीन ने यह नुक्ता बयान किया है, मवद्दत के माने मोहब्बत। पहले जब मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो कई महीनों तक, कई सालों तक उनके ताल्लुक से एक दूसरे के दिल में सिर्फ मोहब्बत रहती है। लेकिन जब इंसान की जिंदगी बढ़ती है, बुढ़ापे को पहुंचता है, मसाइल पैदा होते हैं, शौहर को कोई तकलीफ है, बीवी को कोई तकलीफ है, उम्र की वजह से, परेशानियों की वजह से, बीमारियों की वजह से, तो ये जो पहले मोहब्बत रहती है ये रहमत में बदल जाती है। अब हमारे घर में हमारी बीवी परेशान है तो हम उससे मोहब्बत नहीं, उससे रहम व करम का सलूक करेंगे, उससे हमदर्दी का सलूक करेंगे। अगर हमें कोई परेशानी आ गई तो हमारी बीवी हमसे मोहब्बत से बढ़कर हमदर्दी करेगी, हमारे साथ रहम व करम का मामला करेगी। इसलिए हकीकी मानों में अगर इंसान को कहीं सुकून मिलता है तो अपने जोड़े से मिलता है। आपकी औलाद होगी, आपकी बेटियां होंगी, लेकिन अगर सुकून मिलेगा तो सिर्फ बीवी से मिलेगा। मां को भी, बीवी को भी अगर सुकून मिलेगा तो अपने शौहर से मिलेगा। इसलिए जोड़ा बिछड़ने के बाद यह दुनिया रंगीन नहीं बल्कि इंसान की निगाह में कांटा दिखाई देती है। इसलिए अल्लाह ताला ने जो जोड़ा बनाया है, इस जोड़े की कद्र करो, थोड़ा सा कोऑपरेट करो, एक दूसरे को बर्दाश्त करो, एक दूसरे को समझने की सलाहियत पैदा करो। हंसता खेलता हुआ घर बर्बाद न करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लम युरा लिल मुतहाब बैन मिसल निकाह, दो मोहब्बत करने वालों की मिसाल जो निकाह में मौजूद है दूसरी कहीं जगह नहीं मिलेगी। आप एक दोस्त दूसरे दोस्त से मोहब्बत करता है, एक सहेली दूसरे सहेली से मोहब्बत करती है, बाप अपने बेटे से मोहब्बत करता है, माँ अपनी बेटी से मोहब्बत करती है, लेकिन मोहब्बत का जो मेयार निकाह के जरिए से मियाँ बीवी में होता है वो आपको कहीं नहीं मिलेगा। शौहर अपनी तमाम परेशानियां सिर्फ बीवी को बता सकता है, बीवी अपनी तमाम परेशानियां सिर्फ शौहर को बता सकती है। इसलिए मेरे भाइयों, दुनिया में कोई हकीकी हमदर्द अगर है तो मियाँ बीवी एक दूसरे के हैं। हमारे नबी ने फरमाया कि निकाह के जैसा मोहब्बत करने वाले, दो मोहब्बत करने वालों की कोई मिसाल नहीं मिलती। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को, शादी ब्याह को आधा ईमान करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा तज़व्वजल अब्दु फ़क़द इस्तकमला निस्फ़द्दीन, एक मर्द जब शादी कर लेता है तो उसने अपना दीन आधा मुकम्मल कर लिया। फलियत्तक़िल्लाह फ़िन्निस्फ़िल बाक़ी, उसको चाहिए कि बाकी दीन के मामले में भी अल्लाह का तकवा अख्तियार करे। शादी करने के बाद आधा दीन मुकम्मल हो जाता है, इंसान इधर उधर भटकता नहीं है, दूसरों की बहू बेटियों पर गलत निगाह नहीं डालता है, अपनी शहवात और ख्वाहिशात को नाजायज तरीके से पूरी करने की कोशिश नहीं करता। उसको जानता है कि मेरी बीवी पर कोई गलत निगाह देखेगा तो मुझे कितनी तकलीफ होगी, इसलिए किसी दूसरे की बीवी पर गलत निगाह नहीं डालता। आधा दीन कहा है,
उसके बाद फरमाया कि निकाह के बाद आधे दिन के मामले में भी अल्लाह से डरो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चार चीज़ें ये सआदत मंदी की हैं, अगर किसी शख्स को ये चार चीज़ें मिल जाएं तो वो बड़ा खुश नसीब है, वो बड़ा सआदत मंद है। कबल इसकी कि मैं हदीस आगे बयान करूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम तमाम को ये चार चीज़ें नसीब फरमाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बात फरमाई कि सालेह और नेक बीवी, अगर किसी इंसान को सालेह और नेक बीवी मिल गई तो वो बड़ा सआदतमंद है। अल्लाह ताला हमारी बीवियों को सालेह और नेक बनाए, और जिन लोगों ने अभी शादियां नहीं की हैं अल्लाह उनको नेक और सालेह जोड़ा अता फरमाए। दूसरी चीज़ कुशादा घर, छोटा घर, कोई मेहमान आ गया तो बैठने की जगह नहीं है, कोई रिश्तेदार आएगा तो हम उसको अपने घर में रोक नहीं सकते हैं, ये सआदतमंदी नहीं है। घर इतना कुशादा होना चाहिए कि एक दो रिश्तेदार आए तो एक दो दिन रह सकें, अपने दूसरे दोस्तों को बुला करके घर में कुछ खाना पानी के इंतज़ाम किया जा सके, घर इतना कुशादा तो होना चाहिए। छोटा घर होता है तो आदमी को घुटन महसूस होने लगती है, वेंटिलेशन नहीं रहता है, बाहर की हवा नहीं मिलती है, बीमारियाँ बढ़ती हैं, इसलिए घर कुशादा होना चाहिए, तो ये सआदतमंदी की अलामत। तीसरी चीज़ आपने फरमाया कि नेक पड़ोसी। आपका घर तो बहुत अच्छा है, बीवी भी बहुत अच्छी है, लेकिन पड़ोसी अच्छे नहीं है, सुकून नहीं मिलेगा। सुबह उठकर लड़ाई झगड़े, शाम को लड़ाई झगड़े, तो बहुत सारे लोग अच्छा पॉश एरिया देख करके घर लेते हैं, पड़ोसी अच्छा है कि नहीं ये देखना चाहिए। आप जिस मोहल्ले में रहना चाहते हैं, बसना चाहते हैं, वहाँ का माहौल, वहाँ के मोहल्ले के लोग अच्छे होना चाहिए। और चौथी चीज़ सआदतमंदी की दलील है कंफर्टेबल सवारी, आरामदेह सवारी। ये चार चीज़ें अगर किसी को मिल गई तो बस वो बहुत बड़ा खुश नसीब, बीवी मिल गई अच्छी मिल गई, बीवी के लिए अच्छा घर मिल गया, अच्छे पड़ोसी मिल गए, घूमने फिरने के लिए अच्छी सवारी मिल गई, बस और क्या चाहिए। ये चार चीज़ें सआदतमंदी की दलील हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको नसीब फरमाए। बेहतरीन औरत, सालेह औरत, ये दुनिया की सबसे कीमती चीज़ है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुनिया कुल्लुहा मताउन व खैरु मताई दुनिया अल-मरअतु सालिहा। ये पूरी की पूरी दुनिया ये पूंजी है, फ़ायदा उठाने की चीज़ है, और इस दुनिया की सबसे कीमती चीज़ अगर कोई है तो सालेह और नेक औरत है। हम सोने से मोहब्बत करते हैं, चांदी से मोहब्बत करते हैं, हीरे जवाहरात से मोहब्बत करते हैं, और अपने घर ज़मीन जायदाद से मोहब्बत करते हैं, इन तमाम से ज़्यादा मोहब्बत की हकदार कौन है? सालेह और नेक बीवी। इसलिए अगर किसी को सालेह और नेक बीवी मिल गई तो उसको दुनिया की सबसे कीमती चीज़ मिल गई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि जब शादी ब्याह का मामला हो तो बहुत जांच पड़ताल कर शादी किया करें, नेक औरत देख करके, नेक लड़की देख करके। आज बहुत सारे लोग हैं जो सोचते हैं कि उसको बहू बहुत अच्छी मिलनी चाहिए। अरे भाई, अपने बेटे को भी अच्छा बनाइए। लोग बहू तो अच्छी चाहते हैं लेकिन बेटे को अच्छा नहीं बनाना चाहते। जो बेटी वाला है वो भी तो सोचता है कि उसको दामाद अच्छा मिलना चाहिए, तो इसका हमें खास ख्याल रखना चाहिए। ये बुनियादी गलती है जिसकी वजह से रिश्ते में इख्तलाफ होते हैं। बार बार बताया जाता है कि रिश्ते का इंतखाब करते वक्त दीनदारी को देखा जाए। हाँ, लड़का कितना कमा रहा है, उसका क्वालिफिकेशन क्या है, उसका लाइफ स्टाइल क्या है, वो अपना अपने ऊपर, अपने बीवी के ऊपर कितना खर्च कर सकता है, उसकी ज्वाइंट फैमिली में कौन कौन लोग हैं, ये सब हम देखते हैं। लेकिन लड़का दीनदार है कि नहीं, लड़का अल्लाह वाला है कि नहीं, लड़का अल्लाह से डरने वाला है कि नहीं, हम नहीं देखते हैं। और बहुत सारे लोगों को बताया जाता है कि वो बददीन है, तुम अपनी बेटी की शादी उससे क्यों करते हो, तो तावील करते हैं। तावील क्या करते हैं? धीरे धीरे सुधर जाएगा, धीरे धीरे सुधर जाएगा। अगर गरीब नेक आदमी से शादी करोगे अल्लाह ताला उसको मालदार भी तो कर देगा। अल्लाह का वादा है कि तुम शादी करो, शादी की बरकत से अल्लाह तुमको मालदार कर देगा, यह अल्लाह का वादा है। तो जब हम ये सोचते हैं
कि एक मालदार दामाद से अपनी बेटी की शादी कर दें, बाद में वो सुधर जाएगा, तो हम ये क्यों नहीं सोचते हैं एक दीनदार लड़के से अपनी बेटी की शादी कर दें, बाद में वो मालदार हो जाएगा, क्यों नहीं सोचते? यहां तो अल्लाह का हवाला देते हैं और वहां अपने अक्ल का। तो ये बेस है, जब भी हम रिश्ते का इंतखाब करें दीनदार लड़का ढूंढें, दीनदार घराना ढूंढें, दीनदार लड़की ढूंढें, दीनदार घराना ढूंढें। जब लड़का दीनदार होगा, लड़की दीनदार होगी, घराना दीनदार होगा, वहां रहमतों का नुज़ूल होगा, वहां बरकतों का नुज़ूल होगा, वहां सुकून मिलेगा, वहां इत्मीनान मिलेगा, घर के लोग एक दूसरे के साथ हमदर्दी का मामला करेंगे। लेकिन जहां दौलत होगी वहां मफाद परस्ती होगी, वहां एक दूसरे से फायदा उठाने की कोशिश की जाएगी, और वो घर घर नहीं बल्कि मैदान, अखाड़े का मैदान हो जाएगा। लोग एक दूसरे से सिर्फ फायदा उठाएंगे, मोहब्बत का इजहार नहीं करेंगे। इसलिए अगर हम चाहते हैं कि हमारे घरों में सुकून हो तो दीनदारी के बुनियाद पर रिश्ता मुंतखब करें। बार बार मैं ये बात बताता हूं, आज लोग इस बात को एहसास नहीं करते हैं, जब धोखा खाते हैं, जब इख्तलाफ होता है तब याद आता है, बार बार बताया गया था, काश मैंने दीनदारी को तरजीह दिया होता तो आज ये मुसीबत नहीं आती। मेरे भाइयों, अभी वक्त है, अभी वक्त है, अगला जितना भी मामला हो दीनदारी की बुनियाद पर करो, दीनदारी की बुनियाद पर करो, अल्लाह उसमें बरकत देगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म दिया है कि दीनदारी की बुनियाद, लड़का दीनदार हो लड़की दीनदार हो, अल्लाह ताला की रहमत मिलती है, बरकत मिलती है। इख्तलाफ क्यों होता है? इख्तलाफ की एक वजह यह है कि लोग अपनी मर्जी से शादी करते हैं, अपने लड़के से या लड़की से नहीं पूछते हैं। यह बहुत बड़ा मसला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि बगैर मशवरे के शादी न करो। आप जिसकी शादी करना चाहते हैं, लड़की की, आप अपनी मर्जी से कर रहे हैं, लड़की से मशवरा करो। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल, कुंवारी लड़की वो कैसे बताएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर उसको नापसंद है तो बता देगी, और अगर उसको पसंद है तो वो खामोश रहेगी। आपने फरमाया उसकी खामोशी उसकी रजामंदी है। आज लोग बिरादरी के लिए, दोस्ती के लिए, रिश्तेदारी को निभाने के लिए अपनी बेटी की शादी कर देते हैं, वो पसंद नहीं करती है, बात में इख्तलाफ होता, ये हरगिज़ न करें। अपने लड़के की शादी कर देते हैं, वो पसंद नहीं करता है, ऐसा हरगिज़ न करें। लड़के और लड़की का मशवरा ज़रूर लें। इसी तरीके से इख्तलाफ का एक सबब है अपने खानदान से हटकर दूसरे खानदान में शादी करना, शरीयत में जायज है। ये खानदान, ये बिरादरियां, ये सिर्फ हमारी पहचान के लिए है। वजअलनाकुम शुउबन व कबाइला लितअरफू इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। ये खानदान, ये कबीले, ये सिर्फ पहचान के लिए है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है दीनदारी से। लेकिन अगर कोई आदमी बहुत ज्यादा खानदानी तौर पर मुतशद्दिद है तो वो दूसरे खानदान में शादी ना करे। क्यों किसी की लड़की की जिंदगी पर बात कर रहे हैं? आप दूसरे खानदान के हैं, वो दूसरे खानदान की है, पहले देख लें, पसंद कर लें, बाद में ताना ना दें। अक्सर लोग आप देखेंगे, ये फला बिरादरी का है, वो फला बिरादरी का, ये बिरादरी अल्लाह के यहां कोई हैसियत नहीं रखती है। लेकिन अगर आदमी को बिरादरी प्यारी है तो अपनी बिरादरी में शादी के दूसरी जगह ना जाए। क्यों? इसलिए कि बाद में इख्तलाफ का सबब बन सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैनब की शादी हजरत ज़ैद से कर दी, हजरत ज़ैद से आपने शादी कर दी, हजरत ज़ैद आपके गुलाम थे, मुंह बोले बेटे थे, हजरत ज़ैनब को वो शादी पसंद नहीं थी, बाद में इख्तलाफ हुआ, तलाक तक की नौबत आई। तो बाद में परेशान होने से अच्छा है पहले ही सोच समझ कर शादी किया करें, जज्बात में आकर के शादी कर लेते हैं सही नहीं है। तो एक खानदान से दूसरे खानदान में शरान शादी करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर खानदानी गैरत ज्यादा है तो आप अपनी खानदान में ही करें, दूसरों की जिंदगी बर्बाद न करें। मियां बीवी में इख्तलाफ का एक सबब होता है उम्र के मसले को लेकर के, इसकी उम्र ज्यादा है, उसकी उम्र कम है, शरीयत में इसकी भी कोई हैसियत नहीं है। मियां बीवी एक दूसरे को पसंद करते हैं, शादी कर लो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली शादी की, आपकी उम्र 25 साल की थी, आपकी बीवी की उम्र
40 साल 15 साल की आपकी उम्र में बड़ी थी और वो भी बेवा थी, मुतल्लका थी, हज़रत खदीजा, कोई इख्तलाफ नहीं हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सबसे अच्छी बीवी थी मेरी, बड़ी मोहब्बत थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत साथ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से शादी की रजी अल्लाह तआला अन्हा, उम्र में बहुत छोटी थी आपसे, लेकिन कोई इख्तलाफ नहीं हुआ। अगर इख्तलाफ नहीं होता है, एक दूसरे को पसंद करते हैं, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन पसंद करने के बाद ताना देना, तेरी उम्र ज्यादा है, मेरी उम्र कम है, ये ताना देना ये सही नहीं है। इसीलिए देखभाल कर शादी किया करें, बाद में इख्तलाफ ना करें। इसी तरीके से शुकूक व शुबहात, शुकूक व शुबहात में और बदगुमानी में घर टूट जाते हैं, उसकी कोई हकीकत नहीं होती है। अल्लाह ताला ने मना किया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न इन बाज़ज़्ज़न इस्मुन, लोगों बदगुमानी करने से बचो, इसलिए कि बदगुमानी गुनाह है। हमारे नबी ने फरमाया इय्याकुम अज़्ज़न फ़इन्नज़्ज़न अक्ज़बुल हदीस, बदगुमानी से बचो, बदगुमानी बहुत बड़ा झूठ है। आज जो हमारे रिश्ते बिखर रहे हैं बदगुमानी, बीवी ने किसी से बात कर लिया, उसका बात करना उसके लिए गुनाह हो गया। अरे भाई उसने किससे बात किया है, उसके अपने रिश्तेदार हैं, उसका अपना खानदान कबीला है। लोग बीवियों को बंदी बनाकर रखना चाहते हैं। अगर बीवी ने अपने किसी रिश्तेदार से बात कर लिया, इसके दिल में शक पैदा हो गया, बीवी से नफरत करने लगा। कितने वाकयात ऐसे हैं जिन्होंने अपनी बीवियों का फोन तोड़ दिया, उनके रिश्तेदारों से मिलना जुलना बंद कर दिया, उनके रिश्तेदारों को आने पर पाबंदी लगा दी, अपनी बीवियों को उसको मैके उसके मैके भेजने पर पाबंदी लगा दी गई। क्या यही शरीयत है? खुद दोस्तों के साथ घूमता है, खुद अपनी साथियों के साथ, उसमें लड़के और लड़कियां सब हैं, दिन भर घूमता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बीवी ने किसी से बात कर लिया तो रिश्ता टूट गया, बीवी ने किसी से बात कर लिया तो बहुत बड़ा गुनाह कर बैठी। ये शक व शुबहा छोड़ो, अपने जैसा सबको समझो। मियां और बीवी में सबसे अहम मसला है एक दूसरे के ऊपर एतमाद करना। जब तक शौहर अपनी बीवी पर एतमाद नहीं करेगा या बीवी अपने शौहर पर एतमाद नहीं करेगी, ये रिश्ता नहीं निभ सकता है। जो था वो था, शादी करने के बाद शौहर को अपनी बीवी पर एतमाद होना चाहिए। मेरी बीवी मेरी है, जरूरत पड़ेगी किसी से बात कर ली, कोई हर्ज नहीं है। बीवी को अपने शौहर पर एतमाद होना चाहिए, वो बाहर रहता है, किसके साथ मिलता जुलता, हमसे क्या करना है, हमारे साथ अच्छा है, ये चीज है। बदगुमानियों का कोई इलाज नहीं है, तो अपने आप को बदगुमानी करने से बचाओ। मियां बीवी में इख्तलाफ का एक सबब यह भी है, गैरत में इफरात और तफरीत। आदमी बहुत बड़ा गैरतमंद बनता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल-मुमिनु युगारु वल्लाहु अशद्दु गैरन, मोमिन गैरतमंद होता है और अल्लाह उससे भी ज्यादा गैरतमंद होता है। हम चाहते हैं कि हमारी बीवी किसी से बात न करे, हम चाहते हैं कि हमारी बीवी किसी से बात न करे, यह गैरत नहीं है। गैरत तो यह है कि बेहयाई से, बेपर्दगी से, इख्तलाते मर्दोजन से बचाएं। हम जब खुश होते हैं तो उसको पार्कों में घुमाते हैं, हम जब खुश होते हैं तो उसको मालों में घुमाते हैं, हम जब खुश होते हैं तो उसको दरगाहों में ले जाते हैं, हम जब खुश होते हैं उसको फिल्म दिखाने ले जाते हैं, और वही जब अपने रिश्तेदारों से बात करती है तो हम गैरतमंद बन जाते हैं। ये हाल है, ये हाल है हमारे लोगों का। मेरे भाइयों ये चीजें गलत हैं। गैरत में इफरात और तफरीत नहीं होना चाहिए। बाज लोग बहुत ज्यादा बेगैरत हो जाते हैं, अपनी बीवियों को आजाद छोड़ देते हैं। वो कहाँ है, किसके साथ है, कहाँ घूम रही है, दिन भर गायब है, रात भर गायब है, अपनी सहेलियों के साथ रंगरलियां मना रही है और कहाँ कहाँ जा रही है हमें कुछ पता नहीं है, तो ये बेगैरती है। और बहुत सारे लोग बहुत ज्यादा गैरतमंद होते हैं, फोन इस्तेमाल नहीं करेंगे, करने देंगे, मायके नहीं जाने देंगे, अगर मार्केट चली गई तो तलाक दे देंगे, खुलाक ले लें। ये सारी चीजें, इफरात और तफरीत होना चाहिए। क्यों खामखा इतना ज्यादा शक करते हैं? शक का कोई इलाज
नहीं है। गैरतमंदी हद से ज्यादा बढ़ जाए तो यह क्या होता है, घुटन होने लगती है। हमारी शरीयत इतना ज्यादा सख्ती करने का हुक्म नहीं देती है। हमारे अपने रिश्तेदार हैं, हमारी बीवी के भी रिश्तेदार हैं, हमारे अपने दोस्त अहबाब हैं, हमारी बीवी के भी हैं, खामखा। हाँ, कोई ऐसी बात हो गई जो मिजाज के खिलाफ है या जो शरीयत के खिलाफ है, उसको अच्छे तरीके से समझा दिया जाए, अच्छे तरीके से बता दिया जाए। क्या क्या इतना ज्यादा सख्ती करते हैं, बहुत मसला बहुत खराब होता जा रहा है। गौर करो मेरे भाइयों, बहुत खराब मसला। मेरे पास कई मसाइल ऐसे हैं कि सिर्फ इस बुनियाद पर कि बीवी ने किसी से बात कर ली अपने रिश्तेदार से, उसका फोन तोड़ दिया गया, बात करने पर पाबंदी लगा दी गई, मायके नहीं जा सकती है कई कई महीनों तक, कई कई सालों तक। गलत है ये, गलत है ये। तुम्हारी बहन के साथ, तुम्हारी बेटी के साथ कोई करे, बर्दाश्त करेंगे? कितना जुल्म है, कितना जुल्म है। मेरे भाइयों, अपने अपने घर को टूटने से बचाओ, हमारे लिए नहीं, अपने लिए। घर टूट रहे हैं, रिश्ते बिखर रहे हैं, बहुत तकलीफ होती है। हमारे अपने इस तरह की हरकतें करते हैं। मेरे भाइयों, बहुत ज्यादा गैरतमंद बनना, इफरात और तफरीत का शिकार हो जाना, यह हमारे लिए मुसीबत का सबब बन सकता है। इसी तरीके से मियां बीवी के इख्तलाफ का एक सबब है बेजा मर्दानगी का इजहार। अल्लाह ने फरमाया, अर्रिजालु कव्वामून अला निसा, मर्द औरतों के ऊपर कव्वाम हैं। मेरे भाइयों, कव्वाम के कई तर्जमे हैं, लेकिन आम तौर पर लोग अपने मकसद का तर्जमा करते हैं अर्रिजालु कव्वामून अला निसा, मर्द औरतों के ऊपर कव्वाम हैं। अक्सर लोग यही तर्जमा करते हैं, मर्द औरत के ऊपर हाकिम है। क्यों हाकिम है भाई? उसको बंदी बनाकर रखेंगे, उसको घर में बंद करके रखेंगे। कव्वाम का एक माना यह भी होता है मर्द औरत का निगहबान है। कव्वाम का एक माना यह भी होता है मर्द औरत का मुहाफिज है। इसीलिए आप देखेंगे, एक गैरतमंद जब रास्ते में चलता है, सफर करता है, तो बोझ खुद लेता है, बच्चे को खुद गोद में लेता है, और बीवी आराम से चलती। ये गैरतमंद मर्द की निशानी है, यह गैरतमंद मर्द की निशानी है। मर्द अपने औरत का मुहाफिज है, मर्द अपनी औरत का जिम्मेदार है, मर्द अपनी औरत का कव्वाम है। हमारे होते हुए हमारी बीवी पर कोई तकलीफ आए, कोई आंच आए, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये मोहब्बत, ये है कव्वाम का मतलब। और अगर कुछ लोग इसका तर्जुमा अर्रिजालु कव्वामून अला निसा, मर्द औरतों के ऊपर हाकिम हैं, तो उनको और आगे बढ़ना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया, वाशिरूहुन्ना बिलमारूफ, अपनी बीवियों के साथ जिंदगी गुजारो मारूफ तरीके से। इसका तर्जुमा पढ़िए, इसकी तफसीर पढ़िए। मारूफ के माने होते हैं हर मामले में खैर का पहलू अपनाया जाए, बीवी के साथ हमदर्दी का मामला किया जाए। क्या हमसे गलतियां नहीं होती हैं? जब हमसे गलतियां होती हैं तो बीवी से भी हो, हर एक से होंगी। एक दूसरे को बर्दाश्त किया जाए। हमारे नबी ने फरमाया, औरत पिछली से पैदा की गई है और पिछली की हड्डी टेढ़ी होती है, औरत टेढ़ी रहेगी। हम उसको मुकम्मल सीधा करना चाहेंगे, टूट जाएगी। मेरे भाइयों, हम क्यों नहीं इस बात का ख्याल करते हैं? क्यों बहुत ज्यादा अपने आप को मर्द जाहिर करते हैं? मर्द हैं तो मर्द की औकात में रहें, औरत है तो औरत की औकात में रहे। अल्लाह के नबी ससन ने फरमाया, अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनहुम खुलका, सबसे बेहतरीन मोमिन ईमान के हिसाब से वो है जिसके अखलाक अच्छे हों। आप अपनी बीवी पर जुल्म करके, अपनी औलाद पर जुल्म करके आप अच्छे मोमिन नहीं बन सकते हैं। अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनहुम खुलका, हमारे नबी ने फरमाया, ईमान के हिसाब से सबसे ज्यादा अकमल मोमिन वो है जिसके अखलाक अच्छे हों। और आपने फरमाया, वह खियारुकुम खियारकुम लिनिसाइकुम, और तुम में सबसे अच्छे अखलाक वाला वो है जो अपनी बीवी के साथ अखलाकमंद हो। दोस्तों के साथ रहते हैं, बड़े अखलाक वाले हैं,
बीवी के साथ रहते हैं तो अखलाक कहाँ चला जाता है। आपने फरमाया वह अना खैरुन, और मैं सबसे ज्यादा बेहतर हूं। किसके लिए? अपनी बीवियों के लिए। आपकी खैर, आपकी भलाई, अल्लाह अकबर। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला से पूछा गया कि जब हमारे नबी घर में रहते हैं तो क्या करते हैं? कहा घर का काम करते हैं, घर का काम करते हैं। आपने अपना घर का काम करना कभी ऐब नहीं समझा? हम मर्द बनते हैं, हमने कभी औरत का हाथ बटाया? हमने कभी घर में झाड़ू लगाया? हमने अभी कपड़े धोए? हमने कभी बिस्तर बिछाया? हमने कभी सब्जी काटी? हमने कभी औरत की मदद की? क्यों नहीं करते हैं भाई? नबी की सुन्नत है, नबी की सुन्नत है। हमारी अम्मा आयशा ने कहा कि अल्लाह के नबी जब घर में होते थे तो घर का काम करते थे। जब हजरत बिलाल आवाज देते थे हय्या अलस्सलाह तो आप नमाज के लिए निकल जाते थे। तो मेरे भाइयों, मर्दों को चाहिए कि अपनी बीवियों के साथ अच्छा सलूक करें। इसी तरीके से मियां बीवी के इख्तलाफ का एक सबब यह है, खर्च में बेएतदाली। खर्च में बेएतदाली, आदमी के पास आज है, खूब उड़ाता है, खूब उड़ाता है। खर्च में कभी भी एतदाल करना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युसरिफ़ू, जब उनको खर्च करने की बात आती है, लम युसरिफ़ू, तो वो ज्यादा खर्च नहीं करते हैं। वलम यक़तुरू, और बखीली भी नहीं करते हैं। वकाना बैना ज़ालिका क़वामा, एतदाल का रास्ता अपनाते हैं। आज है तो बहुत ज्यादा खर्च कर लिए, कल फकीर हो गए तो लड़ाई झगड़े होंगे। इसीलिए आप देखेंगे बहुत सारी बीवियां मर्दों से नाराज हैं। क्यों? इसलिए कि आप ऐसा खर्च करते थे, वैसा खर्च करते थे, आज नहीं कर रहे हैं। भाई उस वक्त अगर आपने बचा के रखा होता तो आज काम आता। इसी तरीके से बाज़ ख़वातीन अपने शौहरों पर बेजा बोझ डालती हैं, फलां के कपड़े ऐसे हैं, फलां के जेवर ऐसे हैं। भाई उसकी हैसियत है, वो है, हमारी हैसियत नहीं है। खर्च में एतदाल करना चाहिए। वो अपनी लाइफ स्टाइल गुजार रहा है, हम अपनी गुजार रहे हैं। दूसरों को देख करके अपने शौहर और बीवी के दरमियान इख्तलाफ करना ये सही नहीं है। खर्च में एतदाल रखें, बहुत ज़्यादा भी खर्च ना करें, बहुत ज़्यादा बखीली भी ना करें। ज़रूरत पूरी होनी चाहिए, मियाँ बीवी खुश रहना चाहिए। इसी तरीके से मियाँ बीवी के इख्तलाफ का एक सबब यह है कि जो फितरी ज़रूरत है वो पूरी नहीं होना। अब शौहर को अगर फितरी ज़रूरत पूरी नहीं होगी तो वो दूसरी तरफ जाएगा, दूसरी तरफ जाएगा, फितरी बात है। इसीलिए हमारे नबी ने फरमाया अगर कोई शौहर अपनी बीवी को बुलाता है और वो नहीं जाती है, उसका शौहर नाराज होता है, तो सुबह तक फरिश्ते उसके ऊपर लानत भेजते हैं। और अगर शौहर नाराज हो और उसी हाल में औरत का इंतकाल हो जाए तो वो औरत जन्नत की खुशबू नहीं पा सकती है। इसलिए औरत को अपने शौहर की जिंसी ख्वाहिश पूरी करनी चाहिए। अगर उसके पास ताकत नहीं है दूसरी शादी की इजाजत दे दे, कोई हर्ज नहीं। शौहर को भी चाहिए कि अपनी बीवी की जिंसी ख्वाहिश पूरी करे। अगर जिंसी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी तो जाहिर सी बात है इख्तलाफ होगा, लड़ाई झगड़े होंगे। तो लड़ाई झगड़े का एक सबब यह भी है असल ख्वाहिश पूरी ना होना। उसके लिए आप जो तरीका अपनाएं, दवा है, इलाज है, जो कुछ भी है, शरीयत ने आपको इजाजत दी है। तो इस सिलसिले में हमें गौर व फिक्र करने की जरूरत है। शौहर और बीवी में इख्तलाफ का एक सबब यह है जुबान दराजी, बदकलामी, बेजा मलामत, शदीद तनकीद, बात बात पर लड़ाई झगड़ा, बात बात पर ताने देना, तेरा खानदान ऐसा, मेरा खानदान ऐसा, तेरी हैसियत ऐसी, मेरी हैसियत ऐसी, तू रोड की थी, मैं महलों में लाई, ये सब चीज़ें बेकार की हैं। आप उसको नहीं अपनी बीवी को ताना दे रहे, वो क्या थी, कैसी थी, छोड़ो, अब वो आपकी बीवी है। बीवी को भी चाहिए कि अपने शौहर की पर तनकीद न करे। कभी शौहर की तरफ से बदकलामी होती है, कभी बीवी की तरफ से होती है, और एक दूसरे को बर्दाश्त करें। एक शख्स ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मेरी औरत है थोड़ा बदजुबान है, वो बहुत बोलती है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसके अंदर कुछ अच्छाई भी तो है। कहा हाँ, कहा उसकी अच्छाई को देख करके उसकी बुराई को थोड़ा सा छुपा दो। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जो मुकम्मल तौर पर अच्छा हो। तो अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल करना चाहिए, चाहे शौहर हो या बीवी।
ताकि रिश्ते बाकी रहें, एक दूसरे को बर्दाश्त करना पड़ेगा। हम चाहें कि हमारी बीवी मुकम्मल हमारे मिजाज की हो जाए, नहीं हो सकता। बीवी चाहे मेरा शौहर मुकम्मल मेरे मिजाज का हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। इसी तरीके से शौहर बीवी की, बीवी शौहर की नाफरमानी करते हैं, किसी भी चीज़ में राय मशवरा नहीं करते, मनमानी करते हैं, इससे घर नहीं चलते हैं। घर मियाँ बीवी से मिलकर चलता है। मिसाल सुना होगा आपने, मियाँ बीवी साइकिल के दो पहिए हैं, एक पहिए से साइकिल नहीं चलती है। मियाँ बीवी मिलकर एक दूसरे से कोऑपरेट करके घर का खर्च बर्दाश्त करें तभी चलेगा। आज बहुत सारे लोग, हे बीवी इससे क्या मशवरा लेना, इससे क्या पूछना। नहीं मेरे भाई, बास बीवियां अपने शौहरों को ऐसे टाइम पर मशवरा देती हैं जब इंसान की अक्ल काम नहीं करती है। और मैं मिसाल दूं तो वक्त खत्म हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जब भी कोई कठिन मौका आया, किसने, आपकी बीवियों ने आपका साथ दिया। और आज भी जब इंसान मुसीबतों परेशानियों में पड़ता है तो बीवी ही उसका साथ देती है, बीवी ही साथ देती है। जब आप गारे हरा से निकल कर आए और आपको अपनी जान का खतरा था, किसने आपका साथ दिया, हज़रत खदीजा ने साथ दिया। कहा आप फिक्र ना करें, अल्लाह आपको रुसवा नहीं करेगा। सुलह हुदैबिया के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन बैठे हुए हैं, हज़रत उम्मे सलमा ने कहा अल्लाह के रसूल मामला क्या है। कहा मेरे 1400 सहाबा, मैं बार बार हुक्म दे रहा हूं, मेरी बात नहीं मानते हैं, आपकी बीवी ने मशवरा दिया। कहा आप हुक्म ना दें, आप अमल करके बताएं। अल्लाहु अकबर, ऐसे कठिन मौका पर बीवियां काम आती हैं, आप सोच भी नहीं सकते हैं। उनसे राय मशवरा किया करें, उनको कमतर ना समझें। बीवी को भी चाहिए, शौहर को भी चाहिए कि एक दूसरे से मशवरा करें, प्यार मोहब्बत के साथ रहें, मिलजुल कर रहें। घर में शादी ब्याह का मामला, एक दूसरे से मशवरा करें। मशवरा करने से आपस में एक दूसरे के ताल्लुक से मोहब्बत पैदा होती है, शकों को शुभात दूर होते। आप अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, वो अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, ये कोई घर है, ये कोई घर है जो एक दूसरे के दर्द को ना समझ सके। आप उनके साथ बैठें, उनके साथ खाना खाएं, उनकी ज़रूरतों को महसूस करें। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत अहम हैं। इसी तरीके से अभी बहुत सारी बातें हैं घरों को बर्बाद करने में, बेजा लाड प्यार। आज मैं देख रहा हूँ, महसूस कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग अपनी बेटियों का घर खुद बर्बाद करते हैं। ज़रा सा इख्तलाफ हो गया, ठीक है मैं आ रहा हूं, उन्हें फोन कर दी, इन्हें जा रहा है। गलत है मेरे भाइयों, गलत है। एक बेटी शहजादी की जिंदगी गुजार सकती है, लेकिन जब वो बहू बनकर जाती है तो उसको घर को संभालना रहता है। आप ये समझते हैं कि जिस तरीके से माँ बाप के घर में आपकी बेटली लाडली बनकर, शहजादी बनकर जिंदगी गुजारी थी, यही जिंदगी, यही लाइफ स्टाइल उसको उसके ससुराल में भी मिलेगी, तो यह सोच गलत है, गलत है। माँ बाप अपनी बेटियों को लाड प्यार दे सकते हैं, लेकिन ससुराल में पहुंचने के बाद सिचुएशन बदल जाती है। बहुत सारे लोग, नहीं बेटी तेरा बाप अभी जिंदा है, तुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं है। बाप कब तक जिंदा रहेगा? लोग अपनी बेटियों का घर खुद बर्बाद कर रहे हैं। आपको तो यह चाहिए था कि आप अपनी बेटी को समझाते, बेटी वो मायका नहीं, वो ससुराल है, वहां किसी भी तरीके से तुझे जिंदगी गुजारनी है। हजरत आयशा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा को क्या नसीहत की थी? मेरे भाइयों, ये सब दीन से दूरी की वजह है, ये सब एक दूसरे को समझने ना समझने की वजह से है। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते अपने घरों को बर्बाद न करें, अल्लाह के वास्ते ऐसा कोई काम न करें जिसकी वजह से आपको पछताना पड़े। सोच समझ कर संजीदगी के साथ फैसले करें, अपने घरों को टूटने से बचाएं, अपनी बच्चियों को अपने बच्चों की जिंदगी खराब होने से बचाएं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, शरई वसूलों पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए, एक दूसरे को समझने की, सोचने की और संजीदगी के साथ जिंदगी गुजारने की, एक दूसरे के हकूक को अदा करने की अल्लाह हम सबको तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, आमीन।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة